भाई, इस बंदे के कारनामे देख आप भी चौंक जाओगे। दरअसल यही वो बंदा है जो बड़े बड़े अमीर के बगीचे को डेकोरेट करता है। तभी मुकेश अंबानी नाम का आदमी बोलता है, हबीबी हमारे पास बहुत पैसा होती। हबीबी अगर तुझमें में इतना ही हुनर होती तो हमारे लिए ऐसा खूबसूरत गुलदस्ता बनाती कि हमारा दिल खुश हो जाती। तो हम तुमको पूरे 100 करोड़ का दुबई वाला फरारी तुमको गिफ्ट में देती। बंदा चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है। पर दोस्तों, माँ के लिए तो सभी लाइक करते हैं, पर आज उस बाप के लिए कौन लाइक और सब्सक्राइब करेगा जो खुद भूखे रहकर मेहनत कर पूरे परिवार का पेट पालता है। और प्लीज पत्थर दिल वाले तो वीडियो को यही छोड़ देवे। तो देखो दोस्तों, इसने क्या ही जबरदस्त और खूबसूरत गुलदस्ता बना दिया।